शोर साग रात लगन बीवी ने कहंदा कि अगे मेरे 30 कुड़ियां ना चक्कर सी ते बीवी अगू कहंदी मैनू अंदाजा हो ही गया कि अपने सितारे मिलदे आ ते करतूत भी मिलदे ही होने आ। अद्धी राती अब्बे ने पुत्त नूं की करन डया, पुत्त कहंदा अब्बा पढ़न डया, अब्बे क्या की पढ़न डया, अगू पुत्त कहंदा तेरी होण वाली नूंह दे मैसेज पढ़न डया। और बीवी ने देखा मैं नींद नहीं आ रही, बेगम अगू कहंदी उठ के फिर भांडे कपड़े धो ला। शोर कहंदा पागला मैं तो खा भी लगा हां। मालक नौकर ने तू क्यों परेशान है, बिल्ली तो मेरी मरी है। नौकर अगू परेशान है कहंदा मैं दूध पीण दा इल्जाम किंदे ते लाना। शोर साग रात लगन बीवी ने कहंदा कि अगे मेरे 30 कुड़ियां ना चक्कर सी ते बीवी अगू कहंदी मैनू अंदाजा हो ही गया कि अपने सितारे मिलदे आ ते करतूत भी मिलदे ही होने आ। अद्धी राती अब्बे ने पुत्त नूं की करन डया, पुत्त कहंदा अब्बा पढ़न डया, अब्बे क्या की पढ़न डया, अगू पुत्त कहंदा तेरी होण वाली नूंह दे मैसेज पढ़न डया। और बीवी ने देखा मैं नींद नहीं आ रही, बेगम अगू कहंदी उठ के फिर भांडे कपड़े धो ला। शोर कहंदा पागला मैं तो खा भी लगा हां। मालक नौकर ने तू क्यों परेशान है, बिल्ली तो मेरी मरी है। नौकर अगू परेशान है कहंदा मैं दूध पीण दा इल्जाम किंदे ते लाना। शोर साग रात लगन बीवी ने कहंदा कि अगे मेरे 30 कुड़ियां ना चक्कर सी ते बीवी अगू कहंदी मैनू अंदाजा हो ही गया कि अपने सितारे मिलदे आ ते करतूत भी मिलदे ही होने आ। अद्धी राती अब्बे ने पुत्त नूं की करन डया, पुत्त कहंदा अब्बा पढ़न डया, अब्बे क्या की पढ़न डया, अगू पुत्त कहंदा तेरी होण वाली नूंह दे मैसेज पढ़न डया। और बीवी ने देखा मैं नींद नहीं आ रही, बेगम अगू कहंदी उठ के फिर भांडे कपड़े धो ला। शोर कहंदा पागला मैं तो खा भी लगा हां। मालक नौकर ने तू क्यों परेशान है, बिल्ली तो मेरी मरी है। नौकर अगू परेशान है कहंदा मैं दूध पीण दा इल्जाम किंदे ते लाना।